चल अब करें इसकी अनबॉक्सिंग। हाँ चल करते हैं। ठीक है मैं कर रही हूँ। खुल गया। क्या है इसमें? तू गैस कर, पहले ये पकड़। अरे ये तो कुछ जाना पहचाना सा लग रहा है। अरे हाँ तू पकड़ तो ये सब। अब इनमें क्या है? अभी बताता हूँ, मेन चीज तो अब आएगी। ये टाडा! अरे पहले रैपर तो उतार। हाँ पहले तू वो उतार। हाँ रुक। ये क्या है? इसमें देखती हूँ क्या है। कोई बढ़िया चीज होनी चाहिए। तारे हैं ये तो। तू बताएगा ये सब क्या है? तारे, ये स्टैंड वैंड। तेरे को अभी समझ आ जाएगा। 3, 2, 1 हमने एक और मॉनिटर लिया है। अरे वाह,